पता नहीं मेरे साथ ही ऐसा होता है आप सबके साथ, पर घर में जब भी कोई छोटा सा फंक्शन होता है या कहीं आउटिंग पे जाना रहता है तो समझ नहीं आता छोटे बच्चों को क्या पहना है। इसलिए मैंने मीशो से ऑर्डर कर ली है ये वाली लेपर्ड प्रिंट ड्रेस। ऑनेस्टली मुझे तो लग रहा था कि ये बच्चों पर अच्छा नहीं लगेगा, पर मैं गलत थी और इसकी फैब्रिक की टेंशन मुझे सबसे ज्यादा थी। पर इसका फैब्रिक बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल और स्ट्रेचेबल भी है। इसकी स्ट्रैप्स गर्मी के हिसाब से बिल्कुल ही परफेक्ट है और ये बहुत ही अच्छा कूल प्रिंट भी लग रहा है। मेरी बहन तो काफी कूल लग रही थी ये पहनकर। अगर आपको भी इसकी लिंक अपने डीएम से चाहिए तो मुझे फॉलो करना मत भूलना और कमेंट करना लिंक, तो मैं इसकी लिंक आपको भेज दूंगी।